ये देखो कीमा गरम कर रहे हैं, मैं खुद ही गरम कर रहा हूँ। इसके पास बैठ के लस्सी पीता हूँ यार। हाँ जी आंटी बोलो क्या हाल है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो सब लोग। आई होप सब लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज सुबह सुबह मैं निकल रहा हूँ जम्मू की तरफ, क्योंकि जो मेरा बुराक है, ये जो बुराक है मेरा, इसको क्या हुआ, जो एक्चुअली जो बैटरी को चार्ज करता है, जिसको कपलर बोलते हैं, वो ख़राब हो चुका है। तो अभी मैं इसको धक्का स्टार्ट करके यहाँ से ले रहा हूँ अपने किश्तवाड़ से। तो गाइस इसको जम्मू लेके इसको ठीक करवाना है, उसके बाद देखते हैं हमें जम्मू। तो ये देख लीजिए बुराक अभी रेडी हो चुका है कंप्लीट। तो अभी हम इसको धक्का देके यहाँ से निकलते हैं, देखते हैं स्टार्ट तो हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। तो रास्ते में कंटिन्यू जम्मू तक स्टार्ट ही रखना है इसको, क्योंकि अगर इसको मैं बंद करूँगा तो फिर रास्ते में कौन धक्का देगा, कोई नहीं आएगा धक्का देने। इसलिए इसको स्टार्ट रखेंगे जम्मू तक। अल्लाह सफ़र आसान करे। तो आगे चलते देखते रहिए। तो गाइज़ मैं निकल चुका हूँ अभी घर से। बाइक मेरा बार बार बंद हो रहा है, ये देखो, आप देखो बैटरी दिखा रहा है यहाँ पे। तो ये बहुत बार बार बाइक मेरा बंद हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं ग्राउंड के पास से निकल रहा हूँ। ये हमारा ग्राउंड है नीचे। सुबह सुबह बहुत अभी ठंडा मौसम है, हाथ मेरे ठंडे हो रहे हैं क्योंकि रात को काफ़ी ज़्यादा बारिश पड़ा था। अभी मैं मलिक मार्केट से गुज़र रहा हूँ। ये हमारे किश्तवाड़ की मार्केट है जो ग्राउंड से स्टार्ट होती है और अपने मालीपट तक कंटिन्यू स्टार्ट रहती है। ये हमारा गिरलिन आया, बाय बाय गिरलिन। तो गाइस ठंड काफ़ी ज़्यादा है, सुबह सुबह मुझे हाथों में काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही, क्योंकि रात को काफ़ी ज़्यादा बारिश पड़ी है। तो अभी मैं रुका हूँ थोड़ा मालीपट। अपने जो ग्लोव्स है इनको लगाएंगे। बाइक को अभी बैटरी भी दिखा रहा है, चक लाइट भी दिखा की ना, तो इसलिए बैटरी और चक लाइट दोनों दिखा रहा है। ये हमारी इंडियन आर्मी सुबह सुबह। तो अभी हम लोग पहुंच चुके हैं अपने डोडा पुल डोडा के पास अभी पहुंच चुका हूँ मैं। तो गाइस अभी मैं पहुंच चुका हूँ रामगढ़। सुबह के 8:30 हो गए, अभी 8:15 हो गया टाइम। तो अभी मैं ब्रेकफास्ट करूँगा। ये मैं रामगढ़ हूँ अभी। ये देखो बुराक वहाँ पर रख दिया मैंने, बंद कर दिया। अब देखते हैं स्टार्ट हो जाएगा, नहीं तो धक्का मार के स्टार्ट। ये देखो कीमा गरम कर रहे हैं, मैं खुद ही गरम कर रहा हूँ। तो ये देखो ये कीमा है, ये पूरी, नाम तो नहीं है अभी, कीमा और पूरी। तो ये लोग हम पहुंच चुके हैं अभी समरोली वाली साइड। अब गर्मी होगी मुझे जहाँ तक लग रहा है, अभी तो गर्मी हो गई इस साइड। हाँ ओहो धूप तो काफ़ी तेज़ है। मुझे ग्लोव्स निकालने पड़ेंगे क्योंकि मुझे जो ग्लोव्स है गर्म है, वाटरप्रूफ भी है। भैया क्या कर रहे हो भैया? भैया पीछे भी घोड़े गाड़ियाँ चलती है भैया, सीधे कट मार दो बीच सड़क पे। ऊपर से गर्मी स्टार्ट होगी, मेरा सर दुख रहा है भाई। ये देखो भाई, इधर देखो मौसम, आसमान कितना साफ है। और उस साइड देखना था, उस साइड बादल थे, उस साइड तो अच्छा था मुझे तो लगा। तो मैंने अब ग्लोव्स निकाल दिए क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। ये फुल ग्लोव्स है, इसमें ज़्यादा पसीना आता है। फिर ग्लोव्स ही नहीं निकल रहा था क्योंकि पसीना अंदर आया था ना, चिपक गया। तो वाटरप्रूफ ग्लोव्स है। तो अभी मैं देखता हूँ पिट स्टॉप में जाके ले लूँगा हाफ ग्लोव्स। तो हाफ ग्लोव्स तो अभी लगेगा क्योंकि 500 का डाल दो तेल, काफ़ी। 500 रुपये भैया, 500 कितना हुआ? 500 बोलते हैं उसको। आपको क्या लगा 50,000? तो ये गाइस अभी हवेली के अंदर जा रहा हूँ, देखते हैं बॉबी भाई यहीं पे होगा। बॉबी भाई ये देखो बच्चे बाइक पे चढ़ रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे। ये आ गई जी अपनी लस्सी, नमकीन लस्सी।
क्या बात है, क्या बात है। इसके पास बैठ के लस्सी पीता हूँ यार। हाँ जी आंटी बोलो क्या हाल है। ये नाराज है। तो मैं भी घर गया था तो फ्रेश हो गया, चेंज कर लिए कपड़े। तो अभी मैं पहुंचा जावा यजदी शोरूम। ये भाई है अभी अपना बुराक अंदर लगेगा। इसमें हम लोग जो प्रॉब्लम है खोल दिया, खाली बॉक्स रखा है क्योंकि इसमें कुछ सामान है, नमाज भी जाना है यहाँ से। ये पहुंच गया यजदी शोरूम। लाओ भाई अंदर भाई कब। तो अभी हम लोग इसका ऑपरेशन करते हैं। तो गाइज अभी मैं निकला हूँ जावा लेके। मैं जा रहा हूँ मस्जिद। अपना बाइक मैंने रख दिया है सर्विस सेंटर में क्योंकि उसको थोड़ा टाइम लगेगा 2-3 घंटे। तो ये मैं पहुंचा भी मस्जिद के बाहर। ये है मस्जिद माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। तो जाके वज़ू बनाते हैं, उसके बाद थोड़ा हम लोग KFC जाएंगे क्योंकि यहाँ नज़दीक यहीं मुझे मिला, कुछ खा लेंगे, भूख काफ़ी ज़्यादा लग गई। तो ये हमने एंट्री मार दी KFC के अंदर। तो गाइस फाइनली आ चुका है। हमने मंगवाया है एक पेप्सी और 2 चिकन के पीस और कुछ फ्रेंच फ्राइज़। बिस्मिल्लाह। तो अभी हम लोग खाएंगे, भूख लगी है काफ़ी ज़्यादा। अभी टाइम भी हो चुका है अंदर तक 2 बज गए होंगे। तो मैं सुबह राइड करके आया, ब्रेकफास्ट किया था, आपने पीछे देखा होगा। तो अभी हमें थोड़ा खा लेते हैं। तो ये देखो गाइस बुराक कहाँ पे लगा है। इसका जो चार्जर था बैटरी का वो ख़राब नहीं हुआ था, इसकी ये जो कॉइल है ये उड़ गई थी। तो अभी हम लोग ये वारंटी में नया डाल रहे हैं। ये देखो ये जो कॉइल है ये उड़ गई थी, ये वारंटी में नहीं है। तो अभी ये लोग गए लंच पे, आके डालेंगे, हो जाएगा अपना बुराक रेडी। और दूसरी बाइक सुजात मिंटू की वो यहाँ पे है, ये भैया है इधर, ये भी हो जाएगी। मेरी तो अभी हो जाएगी 2 घंटे में रेडी, ये तो इनको मंडे को मिलेगी। तो अभी हम लोग यहीं पे बाइक को वॉश करवा रहे हैं क्योंकि पिछला जो हमारा सर्विस था वॉशिंग का वो पेंडिंग रहा था। आज फंस गए यजदी वाले, आज मैंने वॉश नहीं करवा दी। ये लो अभी अब बाइक को वॉश कर रहे हैं। अभी तो बहुत गंदी है, इसके बाद देखना अभी वॉश करने के बाद कैसे निकलता। तो अभी मैं जा रहा हूँ वुमेंस कॉलेज के 7 से 4, जहाँ पे वुमेंस कॉलेज से गाड़ी लेकर वहाँ से निकल रहा हूँ। अभी मैं फ्लाईओवर से चढ़ूँगा आगे। ये अपना फ्लाईओवर आया, सीधे मैं जीवन में उतरूँगा। विक्रम चौक के ऊपर फ्लाईओवर है। मैं जा रहा हूँ अभी BN अपना नहर वाला, वहाँ जा रहा हूँ अपनी कज़न के पास।